मुझे एक कमेंट आया है कि लाइटनिंग अरेस्टर का कनेक्शन कहाँ करना है, डायरेक्ट जमीन में करे या फिर तार के द्वारा करे। मैं आपको बता दूं कि आपने जो अर्थिंग का रोड जमीन में गाड़ दिया है उसके साथ आपको ये लाइटनिंग अरेस्टर का डायरेक्ट कनेक्शन करना है। बीच में कहाँ पर भी ये वायर का जॉइंट नहीं लगाना है। और ये लाइटनिंग अरेस्टर का जो वायर है वो 16 स्क्वायर mm का वायर आता है। वो वायर अगर आप यूज करोगे तो ये आपका सोलार प्रोजेक्ट है वो आपको बिजली से बचा के देता है।